नंबर 1, सिंगापुर एक ऐसा देश है जिसमें एक भी खेत नहीं है। फैक्ट नंबर 2, सूटी टर्न एक ऐसा पक्षी है जो लगातार 3 या 4 दिन तक उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 3, छिपकली एक समय में या तो दौड़ सकती है या तो सांस ले सकती है, दोनों काम एक साथ नहीं कर सकती। फैक्ट नंबर 4, शायद आप ये पहली बार सुनेंगे, प्रकृति में हेलीकॉप्टर हमिंग बर्ड को कहा गया है। फैक्ट नंबर 5, आपको जानकर हैरानी होगी कि आइसलैंड एक ऐसा देश है जिसमें एक भी मच्छर नहीं है। वीडियो को सिर्फ इंडिया वाले सब्सक्राइब और लाइक करेंगे, अदर कंट्री वाले सिर्फ कमेंट।